यस, लाखी की चूड़ियां, वो चैप्टर डिस्कस किया था, इसका थर्ड पेज वो देखिए। वो लास्ट क्लास में हमने क्या क्या देखा, वो एक मनिहार है और चूड़ियां बनाना उनका पैतृक पेशा था। देन एक इम्पोर्टेंट वर्ड भी मैंने बताया था ना, वो वस्तु विनिमय। क्या है वो वस्तु विनिमय अलना? क्या है वस्तु विनिमय? वेरी वेरी इम्पोर्टेंट है मैम, एक वस्तु और दूसरा वस्तु, एक वस्तु के बदले दूसरे वस्तु लेना। ओके, वो है वस्तु विनिमय। देन वो विवाह के अवसर पर सबसे इम्पोर्टेंट किसके लिए होता है हेनेन? वो विवाह के अवसर पर सबसे इम्पोर्टेंट हमारे बदलों के गांव में किस वस्तु का है और किसके लिए है? हेनेन, यस, आंसर मी। विवाह के अवसर पर किस चीज के लिए? यस, एनीवन से द आंसर। ऑर्नामेंट्स, वो क्या है? सुहाग के जोड़े। वो विवाह के अवसर पर हमारे बदलों को क्या क्या मिलते हैं? लक्ष्मी, क्या क्या मिलते हैं विवाह के अवसर पर हमारे बदलों को? कपड़े। कपड़े या सारे घर वाली को सारे वस्त्र। अनाज। अनाज, ढेरों अनाज। ढेरों अनाज। और पकड़ी। पकड़ी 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 नहीं पगड़ी, वो अपने लिए पगड़ी, बदलू के लिए पगड़ी भी मिलता है। ओके, देखिए बच्चों, देन संसार में बदलू को किसी एक बात पर छीट दी, वो बात क्या है? अनिश्वरा, वो बात क्या है? बदलू को सिर्फ एक बात पर छीट दी, वो क्या है अनिश्वरा? गोली की चूड़िया, कांच की चूड़िया, कांच। ओके, ग्लास ना, कांच की चूड़िया। यस, देन वो हमारे वो बदलू ने हमारे लेखक से क्या क्या पूछते हैं? वो बातें करते समय क्या क्या पूछते हैं अश्मित? वो बदलू हमारे लेखक से बातें करते समय वो क्या क्या पूछते हैं? पहला किसके बारे में? पढ़ाई के बारे में। पढ़ाई के बारे में, देन वेरी गुड। सेकेंड, सेकेंड, शहर में कांच की चूड़ियां, शहरी जीवन के बारे में, देन घर के बारे में। आदिकेश, कैन यू से द सेम आंसर? यस मैम। बदलू लेख से पूछता है इसकी पढ़ाई के बारे में, घर के बारे में और शहर की जीवन के बारे में। या शहरी जीवन के बारे में, वेरी गुड। ओके, देन हमने ये पेज नहीं फिनिश किया, फिनिश करना चाहिए। बिफोर दैट माय डियर चिल्ड्रन, I will send one link now. In the chat box, I will send one link. Okay? Just click the link. So, type your name, select your class, 8ABC, which division you select. Then, three questions will be the, like MCQ. Okay? Find the answer, tap the correct answer and submit. Okay? Now, I'm going to share, send, the 1 minute.
I think you got one link now. I hope yes, you got. Yes. My dear children, please click the link. I think you need Gmail account. Otherwise, you can't do. It's a just a trial. Okay. It's just a trial. Click the link. Type your name, class, select your class, division, then attend the question. Okay, ma'am. Okay. Okay, ma'am. I can see your marks here. I can see your marks and all here. And full name. Full name. Ah, full name. And submit. Okay. At last, submit button will be the that option will be the submitted. Yes. Let me check. I got one response. Ma'am Ashmit. Ma'am, I submitted. Yes, my yes, answer. Ashmit, I got very good. 3 out of 3, very good. I'm waiting for others. Ma'am, they are asking the email account. Okay, okay, it's okay. Leave it. Who is this? I'm Lynette. Lynette, so one Gmail account is needed, okay? Otherwise, we can't attend this MCQ. And all. Isha, you ma'am. Are, yes? Ma'am, I am not able to submit it. Maybe connection problem. Try again. Isha, I okay, got 3 out of 3. Very good. It's a, just a trial, okay? It's okay. It's okay. I'm ma'am, I have to make the email account. It's okay, it's okay. Who is this? Lakshmi. Okay, Lakshmi. Ma'am. Shmita and Isha's I got 3 out of 3. Good. Ma'am. Ma'am. Ma'am, now they're asking to sign in. Yes, yes. That means you need one Gmail account. Okay, ma'am. It's okay, leave it. No problem. Ma'am. If account is the, you can type the Gmail account and password. Then sign in and do it. Okay, I got Adikesh. Very good. 3 out of 3. Tamanna, 3 out of 3. Adnan, 3 out of 3. Very good. Ma'am. Yes. Ma'am, it is not my Gmail account. Who's this? Ma'am, I cannot submit. Maybe range problem or you need one Gmail account. Ma'am. Yes. It is not my Gmail account. So, I will... Okay, my dears, I will show you marks. Check it, check it. You can see your marks over here. Check it. Dekha. My dears, Dekha. Yes, ma'am. Okay, okay. First score. Then your name, class, then 3 questions and it's the answer. Okay. Devon, Shibu, wrong answers. Okay. Please, correct answer, note. Okay. Note the correct answer. Okay. देखिए सो बच्चों इस प्रकार एमसीक्यू या इस प्रकार एग्जाम अटेंड करने के लिए हमें एक जीमेल अकाउंट इज कंपलसरी. ओके सो नेक्स्ट वीक एंड ऑल एग्जाम विल बी देयर लाइक दिस एग्जाम विल बी देयर. सो प्लीज क्रिएट वन जीमेल अकाउंट टुडे इटसेल्फ. ओके दिस इज द वे वेरी इजी. ओके सो ऑलमोस्ट ऑल द डेज वी कैन कंडक्ट एग्जाम लाइक दिस. ओके so today we can start our badalu kaka wo chapter. dekhiye bachcho lamba lambi chapter hai, dekhna hai, finish karna chahiye, next class mein finish karna chahiye mujhe. okay dekhiye humne last page discuss kiya tha, last one, last lines. dekhiye शहर की बात, I'm starting from here, बच्चों listen carefully. शहर की बात और है लला, वहां तो सभी कुछ होता है, वहां तो औरतें अपने मर्द, हमने डिस्कस किया था ना वो क्या है मर्द,
हस्बैंड हस्बैंड के हाथ का हाथ पकड़कर सड़कों पर घूमती है. क्या है बच्चों? घूमना. घूमती है और फिर उनकी कलाइयां नाजुक होती है. कलाइयां माने नाजुक माने सॉफ्ट. लाख की चूड़ियां पहने तो मोच ना आ जाए. मोच हमने डिस्कस किया था. स्प्रेन नहीं आ जाएगा. ये भी हमने देखा था. लास्ट लाइन लास्ट टू लाइन देखिए बच्चों. कभी कभी बदलो मेरी अच्छी घासी गादर. घासी यहाँ इसका मीनिंग कफ नहीं है. ओके घासी गादर माने वेलकम. राइट द मीनिंग नाउ इटसेल्फ. वेलकम घासी गादर माने वेलकम. कभी कभी बदलो मेरी अच्छी तरह से वेलकम भी किया करता है. जिन दिनों उसकी गाय के दूध होता वह सदा मेरे लिए मलाई. क्या है मलाई बच्चों? मलाई मलाई आपको पता है ना? आपको बहुत पसंद है. यस लाइक लस्सी और समथिंग. यस दूध का मल दूध की मलाई. इट्स अ क्रीम क्रीम. ओके क्रीम मलाई क्रीम है. क्रीम मलाई बचा कर रखता और आम की फसल. आम की फसल क्या है? मैंगो. मैंगो आम की फसल में तो मैं रोज ही उसके यहाँ दो चार आम घा आता. सो हमारे बदलों ने हमारे लेखक को इस प्रकार वेलकम करता है. वो आते समय उनको मलाई देता है और मैंगोज या आम का फल देता है. तो इस प्रकार है. फसल मीन्स क्रॉप. क्रॉप फसल का मीनिंग क्रॉप है. हियर आम की फसल माने क्या है? मैंगो. मैंगो देखिए बच्चों स्टार्टिंग फ्रॉम ओके. मैं रोज मैं रोज ही उसके यहाँ से दो चार आम खा आता. मैं रोज ही उसके यहाँ से दो चार आम खा आता है हमारा लेखक. परंतु इन सब बातों के अतिरिक्त क्या है? अतिरिक्त. अतिरिक्त माने इन बातों के अतिरिक्त. एवन अतिरिक्त माने अतिरिक्त. आइडिया अपार्ट फ्रॉम एग्रीकल्चर. नोट दैट अपार्ट फ्रॉम. यू कैन नोट द मीनिंग. अतिरिक्त जिस कारण वह मुझे अच्छा लगता था कि वह लगभग ही लगभग रोज ही वह मेरे लिए एक दो गोलियां बना देता. वेरी गुड. देखिए वेरी इंपॉर्टेंट सेंटेंस. हमारे लेखक को बदलू से बहुत अधिक प्यार है. इसका एक प्रकार का स्नेह है. इसका मेन कारण क्या है? वो हमेशा एक दिन वह रोज ही डेली वह मेरे लिए लेखक को दो चार एक दो गोलियां देता है. इसलिए उनको वो बदलू से बहुत अधिक प्यार है. मूविंग टू सेकंड पैराग्राफ. मैं बहुधा माने फ्रीक्वेंटली. बहुधा प्लीज नोट द मीनिंग. फ्रीक्वेंटली मैं बहुधा हर गर्मी की छुट्टी में. गर्मी की छुट्टी माने क्या है? गर्मी की छुट्टी टू मंथ हॉलीडे समर वेकेशन टू मंथ का. गर्मी की छुट्टी में अपने मामा के हम चला जाता. सो वो हमारा वो बदलू वो समर वेकेशन में बदलू के वो या मामा के गांव चला जाता. और एक आध महीना माने वन एंड हाफ महीने वहां रहकर स्कूल खुलने के समय वापस आ जाता. हाँ हमारा बदलू के गांव में या उनके पास या मामा के पास रहकर वन एंड हाफ मंथ के बाद
स्कूल खुलने के वो ओपन करते के वो समय ना जून महीना वो समय में वो अपना घर अपना होम रिटर्न आ जाता है। परंतु दो तीन बार ही मैं अपना मामा के यहाँ गया होगूंगा बट ओनली समर वेकेशन सैंडल हमारा वो लेख हमारा भदलू के वो गांव में चला जाता है। सो टिल नाउ दो तीन बार ही वे अपने मामा के हम ओनली दो तीन ईयर में दो तीन बार वे अपने मामा के यहाँ गया होगा। तभी मेरे पिता की एक दूर शहर में वेरी इंपॉर्टेंट हैंडलिंग कीजिए बच्चों। तभी मेरे पिता की एक दूर शहर में बदली हो गई। बदली माने ट्रांसफर तबादला ट्रांसफर ट्रांसफर होना ट्रांसफर बदली हो गई और एक लंबी अवधि अवधि माने पीरियड एक लंबी एक लॉन्ग पीरियड एक लंबी अवधि तक मैं अपने मामा के घर गांव न जा सका। क्या हुआ हमारे लेखक को वो लेखक को उनके वो पिता को तबादला या ट्रांसफर हो गया इसलिए वो अपने दूर दूर प्लेस से इसलिए वो अपने मामा के घर नहीं चला जा सकता। लगभग लगभग 8-10 वर्षों के बाद वेरी इंपॉर्टेंट माय डियर्स तब लगभग लगभग मींस अराउंड 8-10 वर्षों के बाद ऑलमोस्ट 8-10 इयर्स के बाद 8-10 इयर्स के बाद हमारा वो लेखक बदलू के वो गांव में या मामा के वो गांव में वो आता है। देखिए 8-10 वर्षों के बाद जब मैं वहां गया तो इतना बड़ा हो चुका था कि लाख की गोलियों में मेरी रुचि नहीं रह दी। वेरी इंपॉर्टेंट लाख की गोलियों में मेरी रुचि नहीं रही। रुचि माने क्या है बच्चों? रुचि लेखक को वो गोलियों में इंटरेस्ट लाख की गोलियों में इंटरेस्ट नहीं है। वो एज फिनिश हो गया वो एज चला गया। अतः गांव में होते हुए भी कई दिनों तक मुझे बदलू का ध्यान न आया। वेरी इंपॉर्टेंट अतः गांव में होते हुए भी कई दिनों तक मुझे बदलू का ध्यान नहीं आया ना आया। सो गांव में है हमारा लेग 8-10 वर्ष के बाद इयर्स के बाद ही केम बैक। बट उसी समय क्या हुआ उनका वो क्या है वो बड़ा हो गया ना ग्रोन अप। सो उनका वो लाख की चूड़ियों में रुचि पहला जैसा इंटरेस्ट नहीं होता। सो वो बदलू के बारे में उनके बारे में भी नहीं सोचता है। ओके मूविंग टू नेक्स्ट सेंटेंस। इस बीच मैंने देखा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट भी लिखिए ये लाइंस को यह हम इंपॉर्टेंट भी लिखिए। ओके इस बीच में मैंने देखा मैंने माने लेखक ने मैंने देखा कि गांव में लगभग सभी स्त्रियां कांच की चूड़ियां पहने हैं। विरले ही हाथों में मैंने लाख की चूड़ियां देखी। विरले मींस विरले रेयर रेयर विरल रेयर। सो उसी समय में एक चेंज भी आ गया। क्या है 8-10 इयर्स के बाद गांव में या विलेज में भी एक चेंज आ गया। वो चेंज क्या है एनीवन कैन यू से क्या है वो चेंज? इस गांव के सभी स्त्रियों कांच की चूड़ियां पहनती थी। कांच की चूड़ियां वहां लाख की चूड़ियां नहीं है कांच की चूड़ी लेकिन लाख की चूड़ियां है लेकिन ओनली ओनली सम ओनली क्या है वेरी रेयर है क्या है यहाँ विरले ही हाथों में वेरी रेयर स्त्रियों के हाथ में है लाख की चूड़ियां। ऑलमोस्ट ऑल अदर चिल्ड्रन सॉरी हमारा वुमेन्स या स्त्रियां कांच की चूड़ियां की चूड़ियां कांच की चूड़ियां
कांच की चूड़ियां क्या है, हमने डिस्कस किया था ना, क्या है वो? ग्लास। देखिए तब मैं तब एक दिन सहसा, सहसा माने सडनली, नॉट द मीनिंग सडनली। तब एक दिन सहसा मुझे बदलों का ध्यान आया, तब एक दिन हमारा लेखक सडनली बदलों के बारे में सोचा। आपके मन में रहना चाहिए 10 वर्ष के बाद का बात है, 10 वर्ष के बाद, 10 years after। एक दिन सहसा मुझे बदलों का ध्यान हो आया, बात यह हुई कि एक इंसिडेंट हुई हमारे वो मामा के वो घर में, या उसी समय एक ही स्मॉल छोटे सा इंसिडेंट हुई, वो क्या है देखिए। बरसात की, सॉरी बरसात में, बरसात माने रेन, रेन। ओके, बरसात में मेरे मामा की छोटी लड़की आंगन में फिसल कर गिर पड़ी। आंगन माने कोटिया, फिसल कर माने गिर पड़ना माने फेल डाउन, फेल डाउन। तो क्या हुआ, वो मामा की छोटी छोटी बेटी है ना, वो छोटी लड़की वो कोर्टयार्ड में स्लिप करके वो गिर पड़ी। सो क्या हुआ वो बेटी को देखिए, उसके हाथ की कांच की चूड़ी टूट कर उसकी खलाई में घुस गई। क्या हुआ बच्चों, वो बेटे वो लड़की के वो हाथ में क्या था, लाख की चूड़िया नहीं था, वो कांच की चूड़िया था। कांच की चूड़ियों का स्पेशलिटी क्या है, वो वो टूट कर क्या हुआ, वो बेटी की वो लड़की की रिस्ट पर घुस गई। घुस गई माने एंटर्ड, ओके, घुस गाना, घुस गई माने एंटर, खलाई माने रिस्ट। देखिए, और उससे खून बहने लगा, बहुत सारे खून, ब्लड, बहरा माने फ्लोइंग, फ्लो। मेरे मामा उस समय घर पर न थे, वो मामा उसी समय वो घर पर नहीं था, तो मुझे ही उसकी मरहम पट्टी माने, मरहम पट्टी माने क्या है वो, ड्रेसिंग करना, यस, बैंडेज, हाँ बैंडेज पुटना या ड्रेसिंग करना, मींस ऑइंटमेंट डालकर, ओके मैम, आ या बैंडेज पटना, पट्टी करनी पड़ी। तभी सहसा, तो उसी समय तभी सहसा मुझे बदलों का ध्यान हो गया, हो आया, तो उसी समय हमारा लेखक को बदलों का वो ध्यान आ गया। किस समय, वो मामा की छोटी लड़की उसकी हाथ में वो क्या था, वो लाख की चूड़ियां नहीं था, कांच की चूड़ियां था, वो टूट कर उनके वो वृष्ण में घुस गई। तो इसके बाद बहुत सारे खून बहने लगा, तो हमने लेखक ने वहां मरहम पट्टी लगा कर सब सब कुछ ठीक हो गया। देन उसी समय हमारा बदलों को किसके बारे में याद आ गया, किसके किस, यस आंसर बदलों के बारे में। मैंने सोचा कि उससे मिल आऊं, लेखक ने सोचा, लेखक ने थिंक किया, हाँ मुझे बदलों को मिलना चाहिए, बदलों को देखना चाहिए। अतः शाम को मैंने घूमते, सेम वर्ड हमने देखा, घूमना माने रोमिंग, घूमते घूमते उसके घर चला गया। वो घूमते घूमते हमारा वो गिल्लू, सॉरी हमारा वो बदलों के गांव में, या सॉरी उनके घर में चला गया, आ गया। बदलू वही चबूतरे के, चबूतरे पर नीम के नीचे एक घाट पर लेटा था। वो क्या करता था, वो बदलू वही चबूतरा, चबूतरा माने क्या है बच्चों, नीम, चबूतरा चेयर, नॉट चेयर, हम क्या है, हम कहां स्लीप करता है, स्लीपिंग एंड ऑल, बेड, आ बेड, चबूतरा। देखिए एक और बात, देखिए बच्चों, वो बदलो वही चबूतरे पर नीम के नीचे, नीम वृक्ष के नीचे है वो चबूतरा, उस पर बैठकर
एक घाट पर, घाट माने बेड, बेड बेड है पर लेटा था, लेटना माने जस्ट स्लीपिंग, नॉट स्लीपिंग, ही सिंपली ही इज टेकिंग रेस्ट. नीम के नीचे एक घाट पर लेटा था. नमस्ते बदलू काका, मैंने कहा. किसने कहा बच्चों? लेखक ने कहा नमस्ते बदलू काका. माय डियर बच्चों, आपने देखा ना, टिल नाउ हमारा लेखक का नाम क्या है ये हमको पता नहीं है. लेखक का क्या नाम है लेकिन या नेक्स्ट सेंटेंस में वो अपने नाम बताता है. देखिए, नमस्ते भैया, उसने मेरी नमस्ते को उधार किया, नमस्ते भी बताया, और उठकर घाट पर बैठ गया, परंतु उसने मुझे पहचाना नहीं, वो देरी मेरी और निहारता रहा. निहारना माने देखना, निहारना माने देखना, और पहचाना माने पहचानना, अंडरस्टैंड, आइडेंटिफाई करना, राइट, पहचानना. सो हमारा वो लेखक ने नमस्ते बताया, लेकिन बदलू को वो हमारे वो क्या है, लेखक बड़ा हो गया ना, सो हमारे बदलू को पहचान नहीं आया ये कौन है. वो देर तक उनको देखता रहता, निहारना, निहारना माने देखना, देखता रहता है. मैं हूँ जनार्दन. बच्चों प्लीज नोट द नेम, जनार्दन हमारा लेखक का नाम है, हमारा वो कहानीकार का नाम है जनार्दन. काका आपके पास से गोलियां बनवा कर ले जाता था मैंने. हे काका, आपके पास से बहुत सारे गोलियां मैंने ले जाता है. मैंने अपना परिचय दिया, मैंने इस प्रकार इंट्रोड्यूस कर दिया. बदलू फिर भी चुप रहा. चुप माने क्या है बच्चों? चुप रहा माने साइलेंट रखा. बदलू फिर भी चुप रहा. मानव अपने स्मृति पटल, स्मृति पटल क्या है? स्मृति पटल मेमोरी, स्मृति पटल के पर अतीत के चित्र, अतीत माने पास्ट, अतीत पास्ट, चित्र माने पिक्चर, चित्र माने पिक्चर उदार रहा हो. वो हमारे वो बदलू ने हमारा लेखक ने कहा, हाँ मैं जनार्दन हूँ काका, आपसे पासे मैं बहुत सारे गोलियां बनवा कर लेता था, लेकिन बदलू को याद नहीं है ये कौन है. वो पास्ट या क्या पास्ट मेमोरी की ओर जाता है हमारे बदलू ने. देखिए, और तब वह एकदम बोल पड़ा. वेरी इंपॉर्टेंट सेंटेंस. तब वह एकदम बोल पड़ा, आवो आवो लला बैठो, बहुत दिन बाद भाव आए. वेरी इंपॉर्टेंट. आवो आवो बेटा आवो, हे लला आवो. हमारे बदली इस प्रकार पुकारते हैं, राइट, लला लला पुकारते हैं ना. सो आवो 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 लला, बहुत वर्षों से बाद आप ये गांव में आए हैं ना. माय डियर स्टिल हियर, मैंने ले लिया क्लास. नेक्स्ट वीकेंड, नेक्स्ट क्लास वीकेंड शुरू करेंगे. ओके ओके. सो एक बात करना चाहिए, हमारे एग्जाम के लिए क्या क्या पोर्शन से मैंने बताया, टेस्ट के लिए कबीर दोहे, देन व्याकरण, व्याकरण, सो व्याकरण नो नीड, व्याकरण नो नीड, टू चैप्टर्स इनफ. ओके, कबीर दोहे, कबीर दोहे एंड ध्वनि, टू चैप्टर्स इनफ. ओके, स्टडी वेल. यस Ma'am, it is one word or... One word, like this one word. Okay, that's why I just did one trial. Okay, same. Okay, so you have to make one Gmail ID. If anyone is here and all, please note, okay? Gmail ID is needed. Okay, so my dears, next class we can meet. I hope we already studied, right? That Kabir Dohe and all? Yes, ma'am. Yes, ma'am. So next class we can continue Badalu ka wo chapter. Bye all, see you, I'm going to end the session. Okay, thank you all. Bye ma'am. Thank you ma'am.